हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो टुडे एक टॉपिक रहेगा, बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है। सो प्लीज़ केयरफुल होके सुनना सारा कुछ, ठीक है। तो रिसेंटली न्यूज़ आई है कि मध्य प्रदेश में 9 बच्चे का डेथ हो गया ड्यू टू कफ सिरप, राइट। एंड राजस्थान में भी न्यूज़ आया कि 2 बच्चों का मतलब कफ सिरप की वजह से डेथ हो गया। So what happened? Why government not taking any strict action? ठीक है। मैं अगर आपको डेटा वाइज बताऊं तो ये केस मतलब बहुत सारे कंट्रीज में ये ऑलरेडी बैंड है, ठीक है। जैसे कि इंडोनेशिया हो गया, गेम्बिया में हो गया 2000, इंडोनेशिया में 2022 टू 2023 में बैन हुआ था, ठीक है। इजी क्या होता है वो मैं पर एक इजी एथेनॉल एंड एक होता है डी इजी, ठीक है। इसका मैं आपको बता दें, यही दोनों मतलब जो इंग्रेडिएंट है सिरप में जो काज करते हैं डेथ के लिए, ठीक है। एजी का मतलब है एथेनॉल ग्लाइकोल, राइट। एथेनॉल ग्लाइकोल एंड डाई एथेनॉल ग्लाइकोल, राइट। सो यही दोनों जो इंग्रेडिएंट है जो वेरी फेटल होते हैं बच्चों के लिए खासकर, ठीक है। ये किडनी फेलियर ये सभी चीज़ों में यूज होती है, ठीक है। ये 2022 में टोटल लाइक कैम्बिया में ये जो इंडियन सप्लायर था सिरप एक्सपोर्ट किया गया था इंडियन से, जिसमें डीईजी की मात्रा पाई गई थी, जिसमें टोटल 70 बच्चों का डेथ हुआ था, ठीक है। तो 2022 में ये कैम्बिया में बैन हो चुका है, ठीक है। ये 2022, ओके। लाइक आप चेक करोगे तो हरियाणा में, ठीक है, हरियाणा में 2020 की न्यूज़ है, ठीक है। जिसमें 17 बच्चे डाइड हुए थे, जिसमें डीईजी कंटेमिनेशन कप सिरप में पाया गया था, ठीक है। ये सोचो 2020 और 2022 की न्यूज़ है, स्टिल दे यूजिंग दैट, धड़ल्ले से यूज कर रहे हैं ये लोग। क्यों यूज कर रहे हैं? क्योंकि वो चीप होता है उसका मटेरियल, ठीक है। ग्लिसरीन जो होता है ये चीजें पहले मिलाई जाती है, लेकिन ये तो कॉस्टली होता है, इसलिए ये यूज नहीं करते हैं, ठीक है। और ये डीजी क्या करता है, ये मतलब एक एंटी फ्रीजिंग केमिकल की तरह वर्क करता है, ठीक है। एंटी, जिससे मतलब दवाइयाँ जल्दी खराब नहीं होती हैं, ठीक है। तो इनको ये इससे फायदा होता है, ये थोड़ा स्वीट होता है, सिमिलर टू ग्लिसरीन, इसलिए ये यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन ये अगर अगर हम मानक देखा जाए, ठीक है, 0.1% मतलब मैक्स अलाउड है यूज करने का, ठीक है, इंडस्ट्री। लेकिन रिसेंटली में न्यूज मैंने देखा था कि ये जो फाउंड हुआ है एक ठीक है, सेरीन करके एक है, कोल्ड रिफ करके एक दवाई है, ठीक है, जो तमिलनाडु के बेस एक कंपनी प्रोड्यूस करती है, सेरिन फार्मा करके, ठीक है। उसके अंदर पाया गया 48.5%, राइट, वेट पर वॉल्यूम, ठीक है। 48%, आप सोचो, 0.1% मैक्स अलाउड है, लेकिन ये यूज कर रहे हैं 48%, ठीक है। तो इसमें ठीक है, इजी डीजी, अ, ये एक तरह से सॉल्वेंट होता है ना ये, पहले तो चीप होता है, ठीक है। ये बोथ जो होता है ये सेफ नॉट सेफ फॉर वुमेन होता है, ठीक है। और ये क्या होता है, ये इजी सप्लायर से कम पैसे में होता है, तो ये इजी सप्लायर से ये बाकी चेक नहीं होता है, ठीक है, इससे। तो इसके पहले तो हम ये नहीं समझ पा रहे कि हम अगर हम आज आवाज नहीं उठाएंगे तो हमारे बच्चों के साथ ये सब होता रहेगा, ठीक है। तो पहली बात हमें आवाज उठाना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है। इसमें बहुत सारे करप्ट ऑफिसर हैं, ग्राउंड लेवल से लेके हाई लेवल तक पैसा खा के ये लोग मतलब अप्रूवल दे देते हैं ऐसे कंपनियों को। कंपनी भी अपना चीप रॉ मटेरियल से पैसे कमाना चाहती है, ठीक है। इसमें सोचो हमारे पास सेंट्रल ड्रग्स
स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन है, CDSCO। ठीक है। ये ये इनके अंदर बहुत सारे भ्रष्ट कर्मचारी होंगे जो पैसे खाए होंगे। ठीक है। स्टेट ड्रग कंट्रोल है ये भी। ठीक है। हेल्थ मिनिस्टर के अंदर आता है। ठीक है। ये लाइसेंस रद्द नहीं करते हैं। ठीक है। ऐसी कंपनियों के जो कि पहले भी हो चुका है। ठीक है। ये आज का न्यूज़ नहीं है, 2022 में ऑलरेडी 70 बच्चे गैम्बिया में और 17 बच्चे हरियाणा में ऑलरेडी कर चुके हैं। 2020 की न्यूज़ है, लेकिन उस समय उतना आवाज नहीं उठाया गया। यही रीजन है। प्लीज प्लीज इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करिए एंड इसको शेयर करिए जितना हो सके अपने पेरेंट्स से। अ, ठीक है। जो भी मतलब अपने घर वालों से शेयर करिए इस न्यूज़ को। ठीक है। ये ऐसा नहीं कि अगर आप अवेयरनेस नहीं होगा तो कुछ भी हो सकता है। ठीक है। ये क्योंकि ये देखो इतना ज्यादा हमारे इंडिया में रूट रूट पे करप्शन है ना। आप इसको जल्दी से एलिमिनेट नहीं कर सकते जब तक अच्छे से वॉइस ना उठाया जाए। ठीक है। इसलिए प्लीज वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करो। ठीक है। लाइक करो एंड अपने घर वालों या फैमिली में, ठीक है, इसको पहुंचाओ। ठीक है। मैं ये सारा कुछ प्रोसेस वाइज समझाता हूँ, डिटेल में समझाऊंगा कि क्या क्या इश्यू आ रही है। ठीक है। कैसे ये डेथ का रीजन बन सकता है। ठीक है। ये सब हम्म, तो मध्य प्रदेश में एक छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है। एंड राजस्थान में सरवल 5 बच्चे जो है ऑलरेडी डेथ कर चुके हैं। ठीक है। और बहुत सारे बच्चे तो उसमें वो हैं। ठीक है। ये 2000 ये शायद अक्टूबर की न्यूज़ है। ठीक है। 6 अक्टूबर की न्यूज़ है। टोटल 14 बच्चे डेथ कर चुके हैं ड्यू टू दिस सिरप। ठीक है। इसमें गवर्नमेंट ने बैन भी लगाया है कोल्ड ड्रिंक कप सिरप पर। ठीक है। लेकिन हमारा ये क्वेश्चन ये है कि ये अप्रूवल क्या होता है, DGS क्या कर रहा है। ठीक है। एक पहले तो प्लीज प्लीज अपने बच्चों को 2 साल से अगर नीचे के बच्चे हैं तो उनको कोल्ड सिरप, अगर कोल्ड हो रहा है, ठीक है, ना दिया जाए। अगर दिया भी जा रहा है तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही दिया जाए। आप डायरेक्टली फॉर्मा पे जाके परचेस ना कर लें। ठीक है। किसी के बहकावे में ना आए। और कितनी मात्रा देनी चाहिए क्योंकि यह तुरंत हार्टली किडनी पे इफेक्ट करता है। ठीक है। मैं इसको प्रोसेस के थ्रू समझाऊंगा कि क्या क्या कैसे केमिकल रिएक्शन होता है, कैसे ये मतलब यूज होता है। ठीक है। ये सब सारी चीजें समझाऊंगा। लेकिन हमें अभी इस समय पर मतलब सवाल और जवाब उठाना जरूरी है क्योंकि ये सीधे सीधे मतलब सिस्टम ने मतलब इतना बेकार सिस्टम कर दिया है कि मतलब इतनी रूट कॉज लेवल पर करप्शन है कि लोगों की जान का कोई कीमत नहीं रह गया इंडिया में। ठीक है। तो प्लीज प्लीज डू लाइक एंड शेयर। मैं आपको बताता हूँ बहुत सारी कंट्रियों में दैट इज ऑलरेडी बैन। ठीक है। इंडोनेशिया हो गया, गेम्बिया हो गया, अदर जो कंट्री है इसमें ऑलरेडी बैन हो चुका है। ठीक है। इसका मैं केमिकल के थ्रू मतलब समझाता हूँ आपको। पहले इसका क्या फॉर्मूला है। पहले देखो इसका ये क्या फॉर्मूला है। ये C2H4, C2H4O2। ठीक है। ये इसका फॉर्मूला है। ठीक है। ठीक है। तो इसमें ये क्या करता है, ये अगर आप ना, ये पहले तो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में जाता है। ठीक है। तो इसको ये क्या कर देता है, ये हमारे एक एंजाइम होता है। ठीक है। एल्कोहल। ठीक है। ADH जिसको कहते हैं ADH। ठीक है। ये एंजाइम होता है।
हमारे शरीर में पाया जाता है। ठीक है, तो ये क्या करता है, ये एक टॉक्सिक, तो ठीक है, ये एक टॉक्सिक बना देता है मेटाबॉलिज्म में, ठीक है, इजी करके, इजी करके बना देता है, ठीक है, जिसमें एडीएच होता है। ठीक है, ये क्या करता है, ये ग्लाइकोहेड्राइड बनाता है। ठीक है, फिर इसके बाद ये क्या कर लेता है, इसके बाद ये कन्वर्ट करता है, ये ऑक्सीडाइड हो जाता है। ठीक है, तो ये ऑक्सीडाइड होके C2H2O4 बनाता है। ठीक है, इसको कहते हैं ऑक्स ठीक है, ऑक्जेलिक एसिड। ठीक है, तो ये क्या करता है, ये हाईली ऑक्सीडाइज हो गया। ठीक है, ये आपका, ठीक है, ग्लाइको एसिड आपका पहले यहाँ पर, इसका क्या फार्मूला होता है, C2H4O3। ठीक है, ये आपका हो गया ग्लाइकोलिक ग्लाइकोलिक एसिड। एसिड, ठीक है, पहले क्या होता है, ये हमारा H4 होता है ना, फिर ये क्या करता है, ठीक है, ये आपका एडीएस से रिएक्शन करता है। ठीक है, फिर एडीएस से रिएक्शन करने के बाद ये ब्रेक हो जाता है। ठीक है, तो इसमें C2H4O3 में, ग्लाइकोलिक एसिड में, ठीक है, फिर ये ऑक्सीडाइड करके C2H2O4 में ऑक्सीडाइज हो जाता है। ठीक है, ये होता है आपका ऑक्सैलिक एसिड में बन जाता है। ऑक्सैलिक एसिड ब्लड में क्या होता है ना, कैल्शियम कैल्शियम कार्बोनेट से ना, कैल्शियम ऑक्सीलेट का क्रिस्टल बना लेता है। ठीक है, ये जो ग्लाइकोहाइड होता है, ठीक है, ये मीट टॉक्सिक होता है। ये जो ग्लाइकोलिक एसिड होता है ना, ये ब्लड में एसिडिक एसिडिक बना देता है। ठीक है, जिससे क्या होता है, और जिससे डायरेक्टली इफेक्ट पड़ता है ज़्यादा अगर एसिडिक, क्योंकि देखो बच्चों को जो 2 साल 0 से 2 साल के बच्चे होते हैं, ठीक है, इनका किडनी फुल्ली डेवलप नहीं होता है। ठीक है, जिससे, क्योंकि ये उसको मतलब पचा नहीं पाते हैं, और कुछ इतने ज़्यादा एसिडिक को वो झेल नहीं पाता है, जिससे किडनी डैमेज की समस्या बढ़ जाती है बच्चों में। ठीक है, ये सबसे हाईली टॉक्सिक ये ऑक्जेलिक एसिड होता है, जो ऑक्सीडाइज होके हो जाता है। ठीक है, इसीलिए कहते हैं कि कफ सिरप को अगर यूज कर रहे हो, ठीक है, तो उसको अगर खोल के रख रहे हो, ठीक है, तो उसको खोल के नहीं रखना चाहिए कप सिरप को, क्योंकि उसमें ऐसे एजेंट होते हैं जो डायरेक्टली मतलब एयर से ऑक्सीडाइज होके ना, वो ऑक्जेलिक एसिड बना लेंगे। ठीक है, ये, ठीक है, सबसे खतरनाक ये होता है। ठीक है, ऑक्जेलिक एसिड, जिसका केमिकल फार्मूला है C2H2O4, ऑक्जेलिक एसिड। ठीक है, तो आपको यही करना है कि इससे प्रिवेंट करना है। ठीक है, इसलिए कभी डॉक्टर कहते हैं कि आप कब सिर्फ यूज कर रहे हो तो उसको खोल के मत रखो। ठीक है, अगर हवा चला गया तो उसको यूज मत करो। ठीक है, क्योंकि वो बड़ों लोगों के लिए भी ये है। ठीक है, क्योंकि ये हाईली टॉक्सिक हो जाता है जैसे ऑक्सीडाइज होता है शरीर में। ठीक है, तो जिसमें कैल्शियम की बाइंड किडनी डैमेज करता है। ठीक है, C2 जिसमें इफेक्ट होता है। ठीक है, आप इसका फार्मूला देखोगे,
ये कैसे ब्रेक होता है तो वो भी मैं दिखा देता हूँ आपको। ठीक है, CA +2, ठीक है, C2O4, नहीं ये माइनस होता है। ठीक है, इसके ये क्रिस्टल बन जाते हैं। ये C2O4। ठीक है, ये इसके क्रिस्टल बन जाते हैं। ठीक है, जो जो क्या करता है, ये क्रिस्टल क्या करता है, क्योंकि देखो, देखो ये इससे ना ये केमिकल ऑक्सीडाइज होके, ठीक है, ऑक्जेलिक एसिड से, ठीक है, कैल्शियम ऑक्सलेट का क्रिस्टल बन जाता है। ठीक है, ये कैल्शियम ऑक्सलेट का क्रिस्टल बन गया। ठीक है, तो ये क्या होता है ना, ये क्या, ये सीधे आपका किडनी को ब्लॉक कर देता है। ठीक है, किडनी ब्लॉक होता है, एक्यूरेट रिटनर होता है ना, शट डाउन हो जाता है बच्चों में। ठीक है, ये बड़ों में भी हो सकता है लेकिन बहुत कम मात्रा में होता है, जो कि बड़ों का किडनी जो होता है फुल्ली डेवलप हो जाता है तो उनको ज्यादा असर नहीं होता है। ठीक है, तो तो मैं इसका स्मॉल फिल्ट्री जैसे 1 to 5 ml, 1 to 5 ml ही बच्चों के लिए डेडली होता है। 1 to 5 ml भी डेडली होता है बच्चों के लिए। ठीक है, ये क्योंकि ना बेबी का शरीर जो होता है ना, इमेच्योर लीवर एंजाइम होता है। ठीक है, जो कि डिटॉक्सिफाई प्रॉपरली नहीं कर पाता है। ठीक है, इसलिए आप सुनने सुना होगा कि मल्टीपल किडनी फेलियर हुआ है, मतलब इन सारे बच्चों में अगर केसेस में देखा जाए तो। ठीक है, और और ये जो एसिड बनाता है ऑक्सिलिक एसिड, ठीक है, इससे क्या होता है कि जो बच्चों में आपने देखा होगा, अगर केस स्टडी देखेंगे उसका बच्चों का कि जो डेट की है तो उनकी बॉडी पे क्या क्या सिंड्रोम, क्या क्या इफेक्ट आया है, तो उसमें आप देखोगे ना, उनका ब्रेन में स्वेलिंग आ गया है। ठीक है, हार्ट फ्रैक्चर हो गया है। ठीक है, ये इसी एसिडिक एसिड के चक्कर में। ठीक है, ये जो है एसिड आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा ना, ऑक्सैलिक एसिड। तो ये वेरी सेंसिटिव टॉपिक है लेकिन इसको मैंने कवर किया। ठीक है, आपको देख रहे हो कि कैसे कैसे रिएक्शन हो रहा है, केमिकल रिएक्शन क्या होता है बॉडी में, कैसे होता है। ठीक है, इवन ये केस देखा गया कि 48-72 घंटों के अंदर ही बच्चों काफी डेथ हो गए हैं। ठीक है, ड्यू टू दिस। तो हमें पहले क्वेश्चन उठाना चाहिए CDSO पर, सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन पर। ठीक है, ये क्या कर रही है, कैसे अप्रूवल है ये सब कंपनियों को मिल रहा है। ठीक है, ये कौन चेक कर रहा है कि कितना परसेंटेज हो रहा है। ठीक है, अगर हरियाणा में ऑलरेडी 17 बच्चे 2020 में मर चुके थे, ये क्यों नहीं प्रिवेंट किया गया, ये कैसे इनकी इतनी हिम्मत हो गई ये फिर से पैसे देकर करप्ट ऑफिसर को ये फिर से अप्रूवल कैसे ले लिए। ठीक है, हमारी एजेंसी क्या कर रहा है, हेल्थ मिनिस्टर इस पे क्या, हेल्थ मिनिस्ट्री क्या इसमें क्या जवाबदेही है। ठीक है, ये कौन जवाब देगा। ठीक है, ये सब हम क्वेश्चन करना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि हम क्वेश्चन करेंगे तभी ये स्टॉप होगा। ठीक है, ऐसे तो ये लोग धड़ल्ले से कुछ भी बेचते रहेंगे। ठीक है, ड्रग्स, क्योंकि ड्रग्स एक बहुत सेंसिटिव चीज है। ठीक है, और जो आप, तो जो पुअर हैं, जो गरीब बच्चे हैं, या जिस कभी बहुत सारे हॉस्पिटल में, ठीक है, ये धड़ल्ले से ये सप्लाई हो रही है। ठीक है, और प्लस ये बात हमेशा याद रखिए कि 2 साल के अंडर बच्चों को कभी भी कप सिर्फ ना दे। ठीक है, मुंह लेठी दे दे, उसका पानी दे दे, अदरक दे दे, शहद दे दे, ये सब दे दे। ठीक है, लेकिन कभी भी कप सिर्फ ना दे। ठीक है, अगर दे भी रहे हो बहुत ज्यादा सीरियस हो
तो आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना ना दे, ठीक है, डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन ले उनसे, ठीक है, खुद ही डॉक्टर ना बन जाए। तो ये सब चीज़ों पर ये टॉपिक है, ठीक है। मैं इसका इसका इफेक्ट कहाँ होगा, ठीक है, कंपनियां इसको क्यों नहीं बंद कर रही हैं, ठीक है। ये बहुत सारे कंट्री में ऑलरेडी बैन है, ठीक है, यूएस वगैरह में, यूके वगैरह में ये आप ऐसे कर ही नहीं सकते हो, ठीक है, तुरंत जेल में चले जाओगे। लेकिन यहाँ पर धड़ल्ले से चल रही है, ठीक है। तो हमें क्वेश्चन उठाना पड़ेगा, हमें अपना वॉइस रेज करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये सीधे आपके बच्चों पे इफेक्ट करेगा, ठीक है। तो प्लीज रेज अ वॉइस, please subscribe that channel, and please share that video, please share that video, please do that, राइट। मैं आपसे रिक्वेस्ट नहीं करता, लेकिन ये बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, और एक ऐसा टॉपिक है जो हमारे हित में है, ठीक है। प्लीज डू लाइक एंड सब्सक्राइब दैट चैनल, थैंक यू।